दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग के अंदर दोस्तों यहाँ पर फ्लिपकार्ट की तरफ से हमको जेब्रोनिक्स का K20 कीबोर्ड है दोस्तों। ये इतना लंबा आपको कीबोर्ड दिख रहा होगा। तो दोस्तों, आज हम इस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो हम लेकर आएंगे दोस्तों। ओके, और आप चाहेंगे जिस पे हम वीडियो बनाएंगे। ओके दोस्तों, और इस चैनल पर आपको प्रोसेसर वगैरह सबकी आपको अनबॉक्सिंग वीडियो मिल जाएगी दोस्तों। ओके, तो दोस्तों लेट्स से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ओके, तो सिंपली हम इसको स्टेप को उखाड़ने के लिए सिंपली हम इसको ओपन कर लेंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पर आपके सामने जेब्रोनिक्स का मदरबोर्ड देखने को मिलेगा दोस्तों। कीबोर्ड दोस्तों ये तो दोस्तों फ्लिपकार्ट का डब्बा है, और इसके अंदर ही आपको कंपनी का डब्बा देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ओके, तो कुछ भी नहीं है दोस्तों। ओके, इसको साइड में लेते हैं। और दोस्तों ये आपको जेब्रोनिक्स का दिख रहा होगा दोस्तों, K20 यहाँ पर कीबोर्ड दोस्तों। ओके, तो आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से, या फिर इस प्रकार से हम देख सकते हो। तो एक तो शानदार है दोस्तों, छोटा सा है और प्यारा सा दोस्तों। ये आपको गोल्ड टाइप में नहीं देखते हुए ये कुछ दूसरी तरह दिखेगा दोस्तों। तो दोस्तों सिंपली हम इसको यहाँ से अनलॉक कर लेंगे। यहाँ से टेप आएगा दोस्तों, इसको टेप को हटा लेंगे और इसको सिंपली हम बॉक्स को ओपन करते हैं। ओके, तो दोस्तों सिंपली हम आपको देखिए दोस्तों, ये आपके सामने ये आपको कीबोर्ड देखने को मिल रहा है दोस्तों। हमने उल्टी अनबॉक्सिंग कर दी इसकी, ये उल्टा पड़ा हुआ था। ओके दोस्तों, यहाँ पर इस बॉक्स को साइड में करते हैं। बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है दोस्तों। ओके दोस्त, पूरा ये बॉक्स पूरा खाली है दोस्तों। यूजर मैनुअल कुछ भी नहीं है दोस्तों इसके साथ में। बाकी आपको ऐसे संतुष्ट करना पड़ेगा दोस्तों। ये केबल कुछ इस प्रकार नॉर्मल ये आपको केबल देखने की मिलेगी दोस्तों। ये हाई क्वालिटी की मेरे को नहीं लगता ये हाई क्वालिटी है। बाकी जेब्रोनिक्स की तरफ से दोस्तों ऐसा ही है। तो मेरे लिए ये बेस्ट है दोस्तों। हो गई, आपके लिए भी ये बेस्ट ही है, जैसे कि आपको जैसे प्राइस के अनुसार ये बेटर है दोस्तों। ओके, तो दोस्तों सिंपली इस पन्नी से बाहर निकालते हैं दोस्तों। इस कीबोर्ड के अंदर 104 की मिलते हैं दोस्तों। ओके, ये दोस्तों ये कीवर्ड आपको बाकी मदरबोर्ड के हिसाब से न मिलते हुए आपको ये बड़े मिलेंगे दोस्तों। ओके, तो ये यहाँ पर जेब्रोनिक्स के स्पेस बार पर आपको लोगो देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ओके, तो बाकी आपको कोई लोगो नहीं मिलेगा इस जेब्रोनिक्स का। तो यही स्मूथली कितना शानदार लग रहा है दोस्तों। और इसके जो की है दोस्तों इतना शानदार है दोस्तों, ऐसे आप इसे दबा के देख सकते हो। इन्हें एकदम आवाज भी नहीं करेंगे दोस्तों, जैसे टाइपराइटर की तरह आवाज नहीं करके ये सिंपली हम आपको मतलब बहुत ही साइलेंट बटन है, तो आपको एकदम प्रीमियम आपको फील दे देंगे दोस्तों। के तो दोस्तों हमने सिंपली हमने इसको 250 के अंदर 248 रुपए के अंदर ही इसको परचेस किया था दोस्तों। आप चाहिए तो इसे मैं लिंक दे दूंगा दोस्तों। के तो आप जाके परचेस कर लीजिएगा दोस्तों। लेकिन इसके प्राइस दोस्तों ऑफर के हिसाब से लेना दोस्तों। ओके, क्योंकि कभी इसकी प्राइस 400 के अंदर हो जाती है, और कभी 300 के अंदर, कभी 250 के अंदर हो जाती है दोस्तों। आपको समय देखते हुए इसको आप खरीद सकते हो, जैसे आपकी मर्जी चाहे आप। तो ओके दोस्तों, अगर आपके पास पैसे हो तो ये ले लीजिए दोस्तों, और अगर आपके पास पैसे नहीं हो तो ऑफर का इंतजार कर लीजिए दोस्तों। ओके, तो ये चेंज होती रहती है। ओके दोस्तों, ईयर्स की। तो सिंपली इसके अंदर सारे बटन देखने को मिल जाते हैं दोस्तों, जो भी हमारे वर्क के हैं दोस्तों। और इससे ही हमारा पूरा कंप्यूटर रीड होने वाला है दोस्तों। ओके, तो चलने वाला है। और यहाँ पर आपको सिंपली इसकी जो केबल है दोस्तों, यही मैं बताना चाह रहा था दोस्तों। या बीच के अंदर थोड़ा कंफ्यूज हो गया दोस्तों। इसके अंदर ये वाली केबल मिलेगी। ओके दोस्तों, इसी केबल के लिए दोस्तों इसको मैंने परचेस किया था। ये अपग्रेड वाली केबल है दोस्तों। ये आपको कहीं भी रुकेगा नहीं दोस्तों। ओके, बिना थके बिना रुके चलेगा दोस्तों। ओके, ये वाली
यूएसबी केबल इसके साथ आएगी दोस्तों। ओके, इसकी लेंथ काफी लंबी है दोस्तों, और ये इसके अंदर अभी बंधा हुआ है, तो लगभग 1 मीटर के आसपास इसको देखने को मिलेगी दोस्तों, इतनी तो हमें चाहिए भी नहीं। और दोस्तों ये सिंपली इसके अंदर ये कीवर्ड देखने को मिलता है आपको, और यहाँ पर दोस्तों 2-3 आपको एलईडी लाइट देखने को मिलेगी दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों इसको हम मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं दोस्तों। एक बार दोस्तों ये बताना चाहता हूँ मैं दोस्तों, आप अगर इसको चाहे तो इसको इस कीबोर्ड को दोस्तों यहाँ पर ये जो स्टैंड है दोस्तों, इस स्टैंड को ऊपर ऐसे रख के आप ऐसे टाइपिंग कर सकते हो दोस्तों। ओके, इस पर बार है कुछ इस प्रकार से, जैसे मैं ये टेबल के अंदर आपको ये लगा के ये चला रहा हूँ दोस्तों, तो मेरे को इतना शानदार ये मतलब लग रहा है। ओके, ये मतलब इतना छोटा है कि दोस्तों आपका ये जो हाथ है ना दोस्तों, ये पूरा एकदम ये पूरे पे घूम जाएगा दोस्तों। तो आपको कोई भी ऐसे मतलब जो भी फर्स्ट टाइपिंग करने वाले दोस्तों, जो भी ये सीख रहे हैं उसके लिए एक नंबर ये मैं मानता हूँ दोस्तों। इसके लिए इससे अच्छा और कोई मतलब ये कीबोर्ड नहीं हो सकता दोस्तों। ओके, यहाँ पर सिंपली देखो, यहाँ पर रखते हुए ये टाइपिंग करेंगे दोस्तों। ओके, और फिर यहाँ पर ये वाले यूज भी कर सकते हैं, और फिर इधर से ये वाला जो स्पेस बार बहुत कम है दोस्तों, यहाँ पर इसमें ही, तो यहाँ सिंपली हम यहाँ पर आ सकते हो दोस्तों। बाकी वो दोस्तों मेरे पास पुराने वाले कीबोर्ड देखने को पड़ा है दोस्तों, उसकी साइज बहुत बड़ी है दोस्तों, इसके मतलब आधा और होगा दोस्तों, उस पर मेरा हाथ नहीं चलता है इतना, लेकिन ये और भी बेटर है दोस्तों। तो आप इसे परचेज जरूर करिए दोस्तों, ये 250-300 के अंदर आपको मिल जाएगा दोस्तों। ओके, मैं इसका हो सके तो मैं इसका आपको लिंक दे दूंगा दोस्तों। लेकिन दोस्तों मेरी तरफ से ये एकदम शानदार है दोस्तों, मैं रिकमेंड जरूर करूंगा दोस्तों ये खरीदे। मैं इससे बहुत सर्टिफाइड हूँ दोस्तों। ओके, तो आप इसे जरूर खरीदिए। और दोस्तों इस वीडियो की तमाम कंफ्यूजनों के साथ इस वीडियो को यहाँ पर हम विराम देना चाहेंगे दोस्तों। ओके, इस वीडियो के साथ हम जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद जय भारत।